સમાજના સાથે રહી કરવામાં આવ્યો છે અને દાહોદ શહેર કાઝે પ્રતિક્રિયા આપી અને જણાવ્યું કે આ જે નવો વકફ એમેન્ડમેન્ટ બિલ કાયદો છે તેનો વિરોધ હંમેશ માટે દાહોદ શહેર કાઝી તેમજ એમના પરિવાર અને મુસ્લિમ સમાજ કરશે અને જે પણ મુસ્લિમ સમાજનો કોઈ ઈસમ આ વિષય પર કોઈ પ્રતિક્રિયા આપે અથવા આપશે એનો જવાબદાર એજ પોતે જ રહેશે મેરે તમામ મુસ્લિમ સમાજ સે આજ યે જે વકફ કે બારે મે જો ચલ રહા હે ઉસકે બારે મે જો ભી કોઈ બાઈટ દે રહા હે जब कुछ भी कर रहा है ओपिनियन दे रहा है अपना ख्याल जाहिर कर रहा है वो उसके पर्सनल है कुछ भाइयों ने अभी इसी पोस्ट डाली कि तो भाई इसमें काजी ख़ानदान की जिम्मेदारी बनती है इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं क्योंकि शेर काजी साहब ने ईदगाह के अंदर नमाज के दौरान ये वक्फ बिल की सख्त मजम्मत की थी पूरे दावत की कोमा मौजूद थी और आज आइंदा भी कभी होगा ऐसा तो वक्फ बिल के खिलाफ ही रहेगा ये उनका मामला जब पूरे ख़ानदान को इसमें कोई शामिल होने की जरूरत है नहीं देखिए आपके चैनल से आपके चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ कि वक्फ अमेंडमेंट बिल से पहले भी ट्रिपल तलाक यू सी के बिल पास करने की कोशिश की गई थी और अभी मौजूदा दौर में वक्फ़ अमेंडमेंट बिल पास कराया गया है हम इन तमाम मुद्दों के कल भी खिलाफ थे आज भी ख़िलाफ़ है और आइंदा भी इसके खिलाफ रहेंगे हम वक्फ अमेंडमेंट बिल को यकसर रिजेक्ट करते हैं इसका पुरजोर एहतजाज करते हैं और इसका बाइकआउट करते हैं और दूसरी बात यह है कि मेरे खानदान से या मुस्लिम समाज से कोई भी इसके समर्थन में अगर अपनी बाइट देता है प्रवचन देता है अपना बयान देता है तो उसके जिम्मेदार हम नहीं है क्योंकि हमने कल भी इसको रिजेक्ट किया था आज भी रिजेक्ट करते हैं और आइंदा भी रिजेक्ट करेंगे क्योंकि जो मुद्दा इस्लाम के खिलाफ हो मुसलमानों के खिलाफ हो उससे हम सहमत नहीं है